अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त कुदरती कहवा जो ख़ास तौर पर स्मोक, नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। ये आप जानते हैं कि इन दिनों में फ़िज़ा में धुआं और आलूदगी बहुत ज़्यादा हो गई है और ऐसे मौसम में हमारा गला, सांस और क़ुव्वत मुदाफ़त जो है कमज़ोर हो जाती है। हमारा इम्यून सिस्टम वीक होने लगता है। लेकिन फ़िक्र की कोई बात नहीं। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त सादा और आसान सा कहवा जिसमें शामिल है हल्दी, लौंग, अदरक, दालचीनी और ब्लैक पेपर। तो इन सब की चीज़ों को आपने डालना है। 2 से 3 कप मैंने पानी लिया है, ठीक है। इसमें पानी आप डालें और उसके बाद आप इसमें डाल दें दालचीनी, 4 से 5 लौंग, थोड़ी सी हल्दी इसमें डाल दें। मैंने फ्रेश हल्दी डाली है। हाफ़ टी स्पून इसमें आप अदरक डाल दें। अदरक को आप थोड़ा सा कूट के या क्रश करके डालें ताकि उसके जूसेस वगैरह अच्छी तरह से निकल जाएँ। अदरक के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये गले को भी साफ़ करता है और इन्फ्लेमेशन को कम करता है। लौंग जो है नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत बेहतरीन है, एंटीऑक्सीडेंट है। हल्दी जो है कुदरती तौर पर जिस्म को इन्फेक्शन से बचाती है और क़ुव्वत मुदाफ़त को स्ट्रॉन्ग करती है। अब आपने इसे 7 से 8 मिनट तक उबालना है कि पानी की रंगत जो है वो थोड़ी गोल्डन हो जाए, सुनहरी और पीली हो जाए और उसके बाद जो पानी है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा उबलने के बाद। और इसमें मैंने 1 से 2 चुटकी डाल दी है ब्लैक पेपर और काली मिर्च भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और अगर मैं हर चीज़ के फ़ायदे आपको बताना शुरू करूँगी तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो चलें अब अपने वीडियो की तरफ फ़ोकस करते हैं। इसे 7 से 8 मिनट उबालने के बाद इसका कलर जो है इस तरह का हो चुका है और इसमें अगर आप डालना चाहें तो ग्रीन टी का आप इसमें 1 सैशे भी डाल सकती हैं। और ये कहवा ना सिर्फ आपके गले, सांस और के लिए मुफीद है बल्कि नज़ला ज़ुकाम, फ्लू में आराम देता है, खांसी को भी कम करेगा और स्मोक और आलूदगी से जिस्म को डिटॉक्स करता है, आपके इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। इसे आप दिन में 1 बार सुबह और 1 बार रात को सोने से पहले ज़रूर पिएँ। जो लोग डेली बाहर जाते हैं, ख़ासकर जो बाइक्स पे जाते हैं, बच्चे स्कूलों में जाते हैं, तो इनकी वजह से ना इनका गला बहुत ज़्यादा ख़राब रहता है और उससे फ्लू भी हो जाता है। और आजकल ये बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है, गला ख़राब है, फ्लू है, उनसे बुखार भी हो जाता है। तो इस तरह का कहवा ऑर्गेनिक है, इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो नुकसानदेह, या आप बच्चों को भी पिला सकते हैं। छोटे बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो आप इन्हें इसमें शहद डाल सकते हैं इसमें, और इसमें आप लेमन जूस अगर अपने लिए डालना चाहें तो डाल सकते हैं, थोड़ा सा शहद डाल सकते हैं, शक्कर डाल सकते हैं। इसमें गुड़ डालें तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो इसको थोड़ा सा मीठा भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। मैंने तो इसमें शहद डाल लिया था और बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आपको मज़ीद कुदरती और फ़ायदेमंद नुस्खे मिलते रहें। तो अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख़्याल रखें और कहवा ज़रूर बनाकर पीजिएगा।